से आ रही है बड़ी खबर। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जिनके ऊपर जनता की सुरक्षा की जिम्मेदारी दे रखी है, वही अगर गहरी नींद में सो जाएंगे तो जनता का क्या होगा। जी हां, हमीरपुर में ड्यूटी के दौरान खर्राटे भरते यूपी 112 में तैनात पुलिसकर्मी का वीडियो वायरल हुआ है। यूपी 112 की गाड़ी के नंबर 1216 में तैनात ड्राइवर रामचंद्र के ड्यूटी के दौरान गहरी नींद में होने का वीडियो सोशल मीडिया में इस समय खूब सुर्खियों बटोर रहा है। पुलिसकर्मी के इस कदर नींद में खर्राटे भरने का वीडियो वायरल होने से यूपी 112 पर जनता की सुरक्षा को लेकर सवालिया निशान खड़े हो गए हैं। वहीं इस प्रकरण पर क्षेत्राधिकारी अनुराग सिंह का कहना है, वायरल वीडियो की जांच की जाएगी, जांच के पश्चात आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। पूरा मामला सुमेरपुर थाना क्षेत्र के चंदपुरा बुजुर्ग के हनुमान मंदिर के गेट के पास का है। हमीरपुर से संवाददाता सत्यम सिंह की रिपोर्ट, आज अभी न्यूज।